दिल्ली के हैदराबाद हाउस से खबर सामने आ रही है, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और साइप्रस के राष्ट्रपति निकोस क्रिस्टोडोलिस के बीच बेहद अहम द्विपक्षीय बैठक हुई। इस उच्च स्तरीय बैठक में दोनों देशों के नेताओं ने आर्थिक रक्षा और तकनीकी सहयोग को नई ऊंचाइयों पर ले जाने पर गहन चर्चा की। इस दौरान क्षेत्रीय सुरक्षा, व्यापार और निवेश के अवसरों पर बढ़ाने पर भी जोर दिया गया। दोनों देशों के बीच मजबूत रणनीतिक साझेदारी को आगे बढ़ाते हुए पीएम मोदी और राष्ट्रपति क्रिस्टोडोलिस की मौजूदगी में कई महत्वपूर्ण समझौते यानी MOUs पर हस्ताक्षर भी किए गए।